तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई हाय। ओ भाई देख सकते हो, देखो तमाशा। ओ हो, हम तो लुट गए भाई। बस यही चीज़ कनाडा की मेरे को अच्छी नहीं लगती। देखो देखो लोगो देखो। मैंने छतरी ले रखी है, अम्ब्रेला, ताकि मेरे सर पे बर्फ ना गिरे हैं। ओहो इतना भयंकर तूफान भाई। हवा चेक करो, चारों तरफ वाइट ही वाइट। सो भाई आज असली ट्रेलर देखने को मिला है। अभी भी मैं इसको ट्रेलर ही बोल रहा हूँ। -14 है, -40 पे जाके असली फिल्म स्टार्ट होगी। अब देखो, एक तो हवा चल रही है, ऊपर से स्नो भी साथ साथ में गिर रही है, ऊपर से नीचे भी स्नो। तो इस स्नो में और हवा में चलना आप इमेजिन कर लो कितना मुश्किल होगा इस टाइम। तो इस चीज़ के लिए तैयार रहना जब आप कैलगरी आओगे। अभी बाकी सारी जगह मौसम अच्छा चल रहा है, मोस्टली वैंकूवर टोरंटो वाली साइड, पर अपने इधर कैलगरी में बुरा हाल है भाई, बहुत बुरा हाल है। सो देखो, तो अपने अब जनवरी इनटेक में आ रहे हो तो कपड़े ले आना मोटे, वरना नहीं बचते। एक अम्ब्रेला भी ले आना, ठीक है। ओए होए होए होए, क्या नज़ारा देख रहा हूँ मैं। सो मेरे से बहुत सारे लोग पूछते थे भाई स्नो कैसी होती है कैलगरी में, ठंड कितनी पड़ती है, वेदर कितना ख़राब होता है। तो देख सकते हो आप, इतना ज़्यादा वेदर ख़राब होता है यहाँ पे। कल रात की स्नो पड़ रही है और स्नो को पढ़ते पढ़ते ऑलमोस्ट एक दिन हो गया पूरा, और चारों तरफ माहौल बदल गया कैलगरी का एक दिन में। मेरे को हंसी भी आ रही है भी, क्या है यार, कौन सी धरती पे आ गए हैं, इतनी स्नो। देखो हाय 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 हाय, बहुत ज़्यादा हवा आ रही। मेरे को पता नहीं वीडियो में आवाज़ मेरी आ रही है या नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा तूफान चल रहा है अभी यहाँ पे। सो जॉब पे जा रहा हूँ मैं सुबह सुबह इतनी ठंड में। मैं वीडियो जल्दी बंद कर दूंगा, बस आपको स्नो दिखानी थी, वेदर रिपोर्ट देनी थी कैलगरी की। आई होप आपने देख लिया वेदर, ठीक है। सो ये सीन है अभी कैलगरी में भाई, बहुत ज़्यादा ठंड है, -15, एवरीथिंग वाइट। देखो ओ देखो, जवान है मुंडा। प्रॉब्लम नहीं है किसी चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं। दुआन है जिंदगी, और बाल दे गर्म है, गड्डियां भी और गर्म आ जाएंगे। तारे सामने में ओल्ड मैन खलोता है। हाँ जी, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो गर्म कोट है, इंतजाम है, शूज और गर्म पैंट पाई हुई है, बिल्कुल ठंड नहीं लग रही। दोस्त थे वो स्नो पैंटा पाते हैं। हाँ जी, देखो गड्डियां चल रही हैं, गड्डियां आ रही हैं, सारे चल रहे हैं, कोई बदतमीजी नहीं है। हवा बहुत है। ठीक है, मेरा बगान वीडियो पहुंचा देना। ठीक है जी, पहुंचा देंगे। ओए होए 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 होए। सो मैं अभी अभी बस से उतरा हूँ, और पैदल चलने वालों का तो बुरा हाल है ही इस स्नो में।
लेकिन ड्राइवरों का भी बहुत बुरा हाल है भाई। बस वाला जो मेरे को 30 मिनट में पहुंचाता था, आज उसने लिए 50 मिनट। फिर भी मैं बोलूँगा 20 मिनट ही एक्स्ट्रा लिए। सही ड्राइवरी थी बंदे की, क्योंकि इतनी ज़्यादा स्नो है। वो जितनी बार भी बस स्टॉप पर बस रोक रहा था, टायर पूरी तरह स्लिप कर रहे थे। बस कभी लेफ़्ट हो रही थी, कभी राइट हो रही थी। मतलब बहुत ज़्यादा बुरी ड्राइवरी हो रही थी, स्नो टायर होने के बावजूद भी। और गाड़ी वाले भी जो हैं सभी अटके पड़े हैं सड़कों पर, बहुत स्लो जाना पड़ रहा है। मैंने रास्ते में 2 एक्सीडेंट देख लिए, 2 जगह पर गाड़ियां टकराई हुई थी। तो इस वेदर में पैदल चलने वालों के साथ साथ ड्राइवरों का भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये मत सोचना भी पैदल चल के दुख है। अगर आपके पास गाड़ी भी है स्नो में, फिर भी आपका बुरा हाल ही होगा। हाँ, पैदल चलने वाले से थोड़ा कम हो जाएगा। अभी मेरे को देखो, इतनी ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है। अभी मेरे को 500 मीटर चल के जाना है। 500 मीटर होता तो कुछ नहीं है, पर इस वेदर में बहुत हार्ड है। देखो दूर दूर तक कुछ नहीं दिख रहा, ज़ीरो विजिबिलिटी, पूरा वाइट भाई, पूरा वाइट। यही है कनाडा का वेदर। अगर कनाडा आने की सोच रहे हो तो ये बात दिमाग में रखना, भी ऐसा वेदर भी देखना पड़ेगा। सो फाइनली मैं अपने काम पर पहुंचने वाला हूँ। ऑलमोस्ट 100 मीटर की वॉक रह गई है। ठीक है, सुबह सुबह मैंने सोचा भी, ठंड तो बहुत है। पहले मेरा मन नहीं किया था ब्लॉग बनाने का, क्योंकि मैंने ग्लव्स नहीं डाले हुए, मेरे हाथ फ्रीज़ हो रहे हैं। फिर मैंने कहा नहीं यार, चैनल पर अपडेट देनी बनती है भी, क्या सीन है कैलगरी में, क्या वेदर है। तो इसलिए मैंने वीडियो छोटी सी बना दी आपके लिए। बहुत हवा है। सो भी आई जस्ट रीच्ड होम। अभी घर आया हूँ मैं। रात के 11:30 बज रहे हैं। तो फाइनली आसमान साफ़ हो चुका है कैलगरी का। 2 दिन लगातार स्नो पड़ने के बाद आप देख सकते हो, पहले सारा ऊपर वाइट था, नीला हो गया है। वो चांद भी दिख रहा है, वो तारा भी दिख रहा है। ठीक है, सो 13-14 घंटे स्नो में धक्के खाने के बाद भी आ गए हैं घर। सौखे नहीं है डॉलर कमाने। ठीक है, सो आई एम नॉट विजिबल, आई नो। मैंने वीडियो के बीच में 2-3 बार आपको बोल दिया था वीडियो एंड कर रहा हूँ, फिर मेरा बाद में फिर मूड बन जाता था वीडियो स्टार्ट करने का। लेकिन अब फाइनली रात के 11:30 हो रहे हैं। अब सोने का टाइम आ गया, सुबह उठ के फिर जॉब जाना है। तो अब फाइनली मैं वीडियो एंड करता हूँ। ठीक है, अभी बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए अपना सभी।